हरे कृष्णा। दीपावली का मौसम आ रहा है और दीपावली में कुछ ऐसे शत्रुमुख निकल के आते हैं जो बड़े लिबरल हैं और आकर के एजुकेट करते हैं। देखिए, पटाखे नहीं फोड़ने चाहिए हम लोगों को, क्योंकि हम जब पटाखे फोड़ते हैं ना तो जो पर्यावरण है वो दूषित हो जाते हैं। दिस environment gets dirty, polluted, and that's not good for our health. So I request all the viewers, please do not burst crackers. तो कई ऐसे शत्रुमुख निकल करके आते हैं कि भाई पटाखे तो नहीं फोड़ने चाहिए हमें। क्या सिर्फ पटाखे ही सोर्स हैं? वेल, और ही बहुत सारे सोर्सेज हैं। सो सोर्सेज ऑफ एयर पोल्यूशन आर व्हीकुलर एमिशंस, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज, एग्रीकल्चर रेसिड्यू बर्निंग, household and cooking emissions, waste burning, natural disasters, weather conditions like fog, and of course Delhi के firecrackers भी इसमें contribute तो करते हैं।